हेलो दोस्त, आज मैंने बतलाने जा रहा है चेरी कफ सिरप। जो अभी की कोल्ड का मौसम है, ऐसे मौसम में अत्यधिक मात्रा में खांसी होने लगते हैं। अगर जिसको सूखी खांसी हो रहा है या ढोंढों की आवाज़ आ रहा है, वैसी स्थिति में चेरी कफ सिरप का उपयोग किया जाता है। इससे रिजल्ट बहुत जल्द ही मिलता है। यह 100 ml का पैकिंग रहता है। MRP की बात किया जाए 140 रुपया इसका है। डोज की बात किया जाए, अगर एडल्ट है तो 2 ढक्कन सुबह शाम पी सकते हैं। अगर 5 साल से छोटे बच्चे हैं उसको 4 ml से 5 ml तक दे सकते हैं। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कमेंट करना। थैंक यू।